गांव की वो प्यारी सी रात। चारों तरफ खामोशी थी। रामू काका अपने आंगन में खटिया बिछाए गहरी नींद में सो रहे थे। उनकी पुरानी साइकिल बस बरामदे में खड़ी थी। तभी दबे पांव दो चोर आए। अंधेरे का फायदा उठाकर उन्होंने साइकिल उठाई और भागने लगे। लेकिन रामू का वफादार साथी, उसका कुत्ता शेरू, वो जाग रहा था। शेरू ने जोर जोर से भौंकना शुरू किया। रामू की नींद खुली और साइकिल गायब देख वो तुरंत उठा। शेरू आगे आगे, रामू पीछे पीछे। गांव की तंग गलियों में चोरों का पीछा शुरू हुआ। शेरू की दहाड़ और रामू का जोश देखकर चोर घबरा गए। साइकिल छोड़कर वो अंधेरे में गायब हो गए। रामू ने साइकिल उठाई और शेरू को गले लगाया। आज सिर्फ साइकिल नहीं, एक वफादारी की जीत।